نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ, بلکہ ہم تو تم کو جھوٹا سمجھتے ہیں. کل میں نے عرض کیا تھا کہ حضرت نوح سے لے کر آج تک انبیاء کے متعلق یہی افکار دل و دماغ میں کام کر رہے ہیں. ایمانداروں اور دیانتداروں کے متعلق یہی اعتراضات اب بھی کار فرما ہیں, اور بار بار اب بھی یہ پوچھا جا رہا ہے مذہب کے ماننے والوں سے کہ تم کو ہم پر آ کر فضیلت کیا ہے, بڑائی کیا ہے. میں نے عرض کیا کہ یہ تین سوال ہر دور میں اہم رہے. پہلے سوال کے متعلق الحمدللہ مختلف تقریروں میں مختلف مقامات پر اس عنوان سے گفتگو ہو چکی ہے کہ ما نراک الا بشرا مثلنا, ہم نے تجھ کو نہیں پایا مگر ہماری طرح سے بشر. اس بشریت پر گفتگو بہت ہو چکی. دوسرا مسئلہ جو قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ دین و دیانت پر چلنے والے, مذہب کو ماننے والے, کسی مذہب کے پیرو, یہ دنیا میں ممتاز عہدوں پر فائز نہیں ہوتے. ان کی معاشرے میں بڑی گری ہوئی حالت ہوتی ہے, قوت لا یموت کو محتاج ہوتے ہیں, ذرا ذرا سی بات میں متفکر ہو جاتے ہیں, دن رات کی پریشانیوں میں مبتلا ہے, اور جہاں پریشانیاں نہیں ہیں, کھانے کو ہے, آرام ہے, ان کے لیے کوئی تکلیف نہیں ہے, وہاں مذہب نہیں ہے, وہاں مذہب نہیں ہے. اور پھر یہ بھی کہ جو مذہب کو مانتے ہیں یا مذہب کا پرچار کرتے ہیں ان کو مذہب کے نہ ماننے والوں پر کیا فضیلت ہے, آخر ان کو کیا ایسی نعمت عطا ہو گئی ہے کہ اس کی وجہ سے وہ اپنی فضیلت کو منوائیں. گزشتہ ایک عرصے سے اب بڑے بڑے حضرات یہ پوچھنے لگے ہیں, سمجھدار حضرات یہ پوچھنے لگے ہیں کہ بھئی ہم تو کچھ نہ کہہ سکے مگر کلب میں یہ گفتگو تھی, ہماری سوسائٹی میں یہ گفتگو تھی, ہمارے احباب جو پڑھے لکھے ہیں وہ یہ گفتگو کر رہے تھے کہ مذہب انسان کو پیچھے ہی کھینچتا ہے, مذہب آگے بڑھنے نہیں دیتا. مذہب انسان کی ترقیوں کے معنی ہے, مذہب انسان کو ترقیوں سے روکتا ہے. جہاں مذہب نہیں ہے وہاں ترقیاں ہی ترقیاں ہیں, کوئی چاند پہ جا رہا ہے, کوئی سورج کے گرد چکر کاٹ رہا ہے, کوئی سیاروں سے باتوں میں مصروف ہے, کوئی فضاؤں میں قیام کا انتظام کر رہا ہے. غرض یہ کہ زمان و مکان پر قابو پانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, اور کم سے کم وقت میں بڑے سے بڑے فاصلے کو طے کرنا اب انہی کے لیے ممکن ہے کہ جو نہ مذہب کے قائل ہو نہ خدا کے قائل. یہ ایک مستقل فکر, مستقل فکر. اور یہ حقیقت بھی ہے کہ جہاں یہ ترقیاں ہو رہی ہیں وہاں مذہب سے رواداری نہیں ہے. جیسے روس اب وہ ہمارا ملک دوست بن رہا ہے, مگر یہ کہ مذہبی اعتبار سے چونکہ ہم اس نقطۂ نگاہ کو پیش کرنا چاہتے ہیں کہ چونکہ ان کا اپنا کوئی دین نہیں ہے, فقط یہ نہیں کہ دین نہیں ہے بلکہ وہ دین کے دشمن بھی ہیں, وہ مذہب کے دشمن بھی ہیں. اس واسطے ہر مہینے دو مہینے کے بعد ایک چیلنج آتا ہے کہ مذہب کے ماننے والوں نے کیا کر دیا, ہم تو خدا سے بیزار ہیں, ہم نے یہ ترقی کی. یعنی اس حوالے کے ساتھ گفتگو ہوتی ہے کہ مذہب کے ماننے والوں نے کیا ترقی کی,
हमने मजहब को अफ्यून बनाया और इतनी तरक्की की, हमने मजहब को खाब आवर दवा समझकर इतनी तरक्कियां की हैं। तो हमारा नौजवान तबका, खुसूसन जो कॉलेज के क्लासेस में है या यूनिवर्सिटी में है, उसके लिए बड़ी तशनगी पैदा हो गई, बड़ी तशनगी पैदा हो गई कि वाकया क्या है, क्या ये हकीकी बात है कि सिर्फ एक यादगार कोहन की तरह मजहब चला रहा है, आसार कदीमा की तरह मजहब को माना जा रहा है, पुरानी बातें हैं, कंजर्वेटिव थॉट है, जहां हमेशा इंसान पुराने पन को महफूज रखना चाहता है। अगर यही है मजहब तो फिर बहुत सख्त जरूरत है इस दौर में कि उस पर और उस फिक्र पर आप नजर फानी करें। मैंने कल व्यक्त किया था कि अगर इफ़हाम और तफ़हीम की मंजिल में हम पीछे हट जाएं और कामयाब ना हो सकें तो आप में सुनने वालों का और हर एक सुनने वाले का यह फरीजा है कि वो इन सवालात का जवाब दे, अपने हज़्म इस्तेताअत जवाब दे, अपने बच्चों की तशक्की करे हर एक, और इस पैगाम को उमूमियत दे कि इस दौर में मजहब क्यों जरूरी है, या मजहब के मानने वालों को तरक्कियों से क्यों महरूम होना पड़ा, क्या यह वाकई है कि मजहब तरक्की की राह में हाइल है, क्या यह सही है कि मजहब को छोड़ने के बाद इंसान तरक्की कर सकता है। और ये तो बज़ाहिर है, वो जो कुरान ने एतराज किया, कुरान चूंकि फलसफे से डील नहीं करता है, कुरान तो हकायक जिंदगी पर गुफ्तगू करता है, इसलिए जो एतराज कुरान में दर्ज है वो भी हकायक जिंदगी पर है। यानी मजहब के मानने वालों में उमूमन बेबिजात लोग, बेइस्तात लोग, कम माया लोग, जिनकी आमदनी कम है, जिनकी जिंदगी मुख्तसर है, वो मजहब का नाम ले लेके एक जगह जमा होते हैं। और ये एतराज है कि क्या बात हो गई, शहर में इतने बड़े बड़े लोग मौजूद हैं, वो मजहब से दिलचस्पी नहीं लेते। यह आपका सवाल नहीं है, हजरत नूह के जमाने में नूह की उम्मत के सरदारों ने यह कहा था, कुफार के सरदारों ने यह कहा था कि क्या हो गया ये अराजिल कौम, कौम के पस्त आदमी आपके पास दीन को कबूल करते हैं जबकि दौलतमंदों को इसकी कोई फिक्र नहीं है, हम आप में तो कोई बात नहीं पाते, और फिर जिनको आपने दीन की दावत दे दी आखिर उनको फजीलत क्या मिल गई और पकड़ो पाकर मुश्किला हो गए। मैं कह रहा था कि एक नजर आप मेरे साथ तायराना मुसलमानों की रफ्तार फिक्र पर डालें। पहले यानी हम कबल इसके के पूरी तरह वारिद हो जाएं उनवान में और पूरी तरह मौजू पर काबू पाएं, फिर तमहीद मुख्तसर सी और अच्छी तरह से आप गौर करें कि मुस्लिम मुफक्किरीन ने या मुस्लिम मुअर्रिकीन ने या मुस्लिम उलमा ने और फलासफा ने इस सिलसिले में हमको क्या जवाब दिया है। सबसे पहले एक बात और वो ये कि कली के सिलसिले से कल की बात वो जहन में रखना जरूरी है, जो हजरात कल तशरीफ लाए थे वो आज भी तशरीफ रखते हैं और ये उनका फरीजा है कि सिलसिले को फॉलो करें, सिलसिले को बाकी रखें। हुआ ये कल भी मैंने याद किया था कि जितने इंडस्ट्रियलिस्ट थे, जितने सनअती इनकलाब लाने वाले थे या जितने तरक्की की राहों में जल्दी जल्दी आगे बढ़ना चाहते थे, उन्होंने ढूंढ डाला बाइबिल को, तौरात को, सोहबत इब्राहिम और मूसा को, ओल्ड टेस्टामेंट को, अहदनामे अकीक को, कहीं भी तो उनको यह मौका नहीं मिला कि तुम दुनिया में तरक्की करो, तुम दुनिया में चैन करो, तुम आलम असबाब में गौर करो, तुम कायनात में फिक्र करो, तुम इजादात की तरफ जाओ, तुम्हारे लिए हमने ये सब मुफक्कर किया है, कहीं एक जुमला नहीं मिला पूरे अहदनामे अकीक में, ओल्ड टेस्टामेंट में कुछ नहीं मिला। तो
उन्होंने बाइबिल को उठा के फेंक, बाइबिल को फेंकने के क्या माने आते, बाइबिल के माने बहुत इंजील नहीं है, बाइबिल के माने तौरात भी है, बाइबिल के माने जबूर भी है, बाइबिल के माने अहदनामा अतीक है, यानी इब्राहिम और मूसा के तमाम सही थे एक बाइबिल में आज जमा है, जो ओल्ड टेस्टामेंट है न्यू टेस्टामेंट है। अहदनामा जदीद को भी बाइबिल कहते हैं, अहदनामा कदीम को भी बाइबिल कहते हैं, उन्होंने उठा के फेंक दिया। तो बाइबिल को फेंका, बाइबिल के मानने वालों को उलट दिया, चर्च को ठुकरा दिया, पोप से ताल्लुकात मुनकता कर लिए और पापाइयत को ठुकरा दो, पादरियों को खत्म करो, मजहब से रिश्ता तोड़ लो और ऐलान कर दिया कि मजहब तरक्की की राह में हाइल है, इन किताबों ने इजाजत नहीं दी। और यहां तक हो गया कि पापाइयत ने और पापाइयत के अलमदार पादरियों ने आम ऐलान कर दिया कि जो मजहब को मानता है उसको हम साइंसी तहकीकात की इजाजत नहीं देंगे, साइंसी तहकीकात की इजाजत नहीं देंगे। ये कब तक की गुफ्तगु है? ये 300 बरस पहले तक की गुफ्तगु है, 1600 ईसवी तक की गुफ्तगु है, 1600 ईसवी तक। हम इजाजत नहीं देंगे साइंसी तहकीकात की इजाजत नहीं देंगे। चुनाचे किसी को सजाए ताजियाना, किसी को कहे, किसी को खत्म, तमाम आगे बढ़ने वालों को सजाए। अब जो इंकलाब आया तो उन्होंने उधर बाइबिल को फेंका, तौरात को फेंका, पोप को खत्म किया, पापाइयत को खत्म किया, गिरजा को खत्म किया, पादरियत को खत्म किया। खत्म करके वो ये समझे कि हमने मजहब को उलट दिया। सबसे पहले मैं ये समझाना चाहता था कि क्या बाइबिल का पढ़ने वाला बाइबिल को पढ़ के ये समझता है कि जो चीज बाइबिल में लिखी है वही कुरान में भी है? क्या वो ये समझता है कि बाइबिल में अगर कोई चीज नहीं मिली तो कुरान में भी नहीं होगी? क्या उसने ये फैसला कर लिया कि बाइबिल की तरह से कुरान ने भी, कुरान ने भी इंसान को तरक्की से रोक दिया, कुरान ने भी इंसान को तहकीक से रोक दिया, मुशाहदे से रोका, तजर्बे से रोका, आगे बढ़ने से रोका, दुनियावी इजादात इनके शाफात से रोका, या कुरान ने रोका? नहीं। मगर क्योंकि एक मजहबी किताब पर तो चले थे, सारे मजहबी किताबों पर हुक्म लगा दिया तो पादरी मुतासिर हुआ, तो आलिम भी मुतासिर हुआ, पोप मुतासिर हुआ, तो हमारा मुल्ला और फकीर भी मुतासिर हुआ, चर्च को मुतासिर किया, मस्जिद मुतासिर हुई, और दुनिया के हर मजहब से एक इत्तेहाम यह आया कि जहां मजहब होगा वहां तरक्की नहीं होगी। आप समझिए, गलत फहमी को समझ रहे हैं आप, कि चूंकि बाइबिल में कुछ न था उन्होंने एक हुक्म लगाया सब पर, कुरान पर और सारी किताबों, लेके इनको कुरान पढ़ने का कभी जिंदगी में मौका नहीं मिला, तर्जमा भी नहीं पढ़ा, एक हुक्म लगा दिया। अब यह देखना है कि एक तो उन्होंने वो गलती, दूसरी तरफ क्या हमारे पास, हमने इस अमर की कोशिश की कि इन भागने वालों को थाम कर और रोक कर यह कहा जाता, देखो गलती कर रहे हो आप, ये है कुरान ने यह कहा है, हमारी तरफ से भी कोताही, हम न समझा सके, न बतला सके, न कह सके। और जब उनको शदीद जरूरत थी इनकलाब संघर्ष के मौके पर कि वो मजहब से बेगरवार हो रहे थे, तो हमारे पास कोई ताकत इस काबिल नहीं रही थी कि वो दुनिया के सामने कुरान को पेश करता, इसलिए कि यही वो सरोकार था जबकि हमारी सारी शाहियां पाश पाश हो गई, 1600 ही सभी खत्म हो गए, बनी अब्बास खत्म हो गए, आले उस्मान की हुकूमत खत्म हो गई, जगह जगह मुसलमान निहत्ता परेशान होकर बैठ गया, वो अपने पैगाम को पहुंचा न सके। उन्होंने हम गए थे, उन से वापिस आ गए, हम स्पेन पहुंचे थे, स्पेन को हमने छोड़ दिया, हम यूरोप के कल्ब में आ गए थे, कल्ब से पीछे हट गए, जगह जगह फुतूहात हमको ले गई थी, सब मकाम हम खाली करके वापिस आ गए। अब हमने सलाहियत नहीं थी कि हम कुरान किसी के सामने पेश करते, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि नहीं, जहां मजहब है वहां तरक्की नहीं है। वो फैसला 300 बरस से लोगों के दिलो दिमाग पर मुसल्लत होते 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 अब हमारे बच्चों के दिलो दिमाग पर भी मुसल्लत हो गया है कि मजहब से कोई तरक्की नहीं होती है, मजहब मुफीद नहीं है, मजहब से किसी को आराम नहीं मिलेगा, मजहब एक यादगारी कौन है, एक पुरानी यादगार के तौर पर बाकी रखा जा सकता, मगर उसको जरूरत जिंदगी नहीं बनाया जा सकता। यह एक आम सुबह मेरी अब तक अगर मैं फिक्र को
तो सबसे पहले मुसलमानों ने यूनानी फलसफे को अरब में मुंतकिल कर दिया। उसके बाद तिब्ब कदीम यूनान को अरबी जबान में इस मुसलत के ऊपर पर्दा डाला कि यूरोप अरब के पर्दे पर छुप गया कि हमको ये तिब्बी इस्तेलाहात, ये तिब्बी इजादात और ये तिब्बी कुतुब हमारे हवाले कर दिए जाए, ये तिब्बी तराजम हमको दे दिए जाए। उसके बाद मुसलमानों ने इन्होंने हयात में ऐसा योगदान किया कि इस्तेलाह बना डाले, रसदगाहें बना डाली, मनाजिल सायर तमाम सवाबित सैयार के कायम कर डाले। और इस सिलसिले में ख्वाजा नसीरुद्दीन ने तूसी ने बड़ी अहम रसदगाहें बना डाली इल्मे हयात। और इसी सिलसिले में मुसलमानों ने दो मुस्तकिल ऐसे उलूम की बिना डाली कि जिनके मुतालिक आज तक दुनिया कहती है कि ये उलूम सिर्फ मुसलमानों से वाबस्ता है, कोई और कौम इन उलूम की बिना नहीं रख सकती। एक इल्म अलजबरा का, दूसरे इल्म रियाज का। रियाजियात में जाने अलजबरा मुसलमानों ने ईजाद किया और ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी के सर उसका सहरा है। और इल्म रिजाल ये हमारे राजियों की तारीफ है, दुनिया में किसी मकाम पर इल्म रिजाल नहीं है। यानी अफराद का इल्म, रिवायतों को दखल करने वाले राजियों का इल्म कि ये कौन था, कहां था, किस तरह से था, इसकी सोहबतें क्या थी, इसके उठने बैठने के तरीके क्या थे, इसकी मुआशरत क्या थी, सच बोलता था या झूठ बोलता था, बचपन कैसा गुजरा, जवानी कैसी गुजरी, जही थी कैसे गुजरी, पहले इस्लाम लाके मुर्तद तो नहीं हो गया और मुर्तद होकर फिर इस्लाम तो नहीं लाया, हर एक की कमा हमारों तारीफ हजारों हजार। इल्म रिजाल की तदवीन हुई, इल्म हयात की तदवीन हुई, अलजबरा की तदवीन हुई, इल्म तिब की तदवीन हुई, इल्म माशियात पर पहली किताबें मुसलमानों ने लिखी। और सबके साथ साथ जो सबसे बड़ा इल्म जो हम पर मुसल्लत है केमिस्ट्री, इसकी बुनियाद मुसलमानों ने रखी। केमिस्ट्री इल्म कीमिया मुसलमानों ने इसकी बुनियाद रखी। और सन 100 हिजरी में हमारा सबसे बड़ा मुहम्मल, हमारी सबसे बड़ी लेबोरेटरी कूफे में कायम थी और ये जेर निगरानी सादिक आले मोहम्मद काम कर रही थी। ताज्जुब होगा मगर जागरबी हरियाणे कूफी का नाम दुनिया जानती है। इसने अच्छी वजीब किताबें लिखी और किताबें सब बाजार में मौजूद हैं। रसाइल जाबिर इब्ने हय्यान के नाम से मिस्र में 39वीं सदी में 1939 में इस किताब को शाया किया है। कोई तकरीबन 40 किताबें इसमें से शाया हो गई हैं और हर किताब को जाकर यह शुरू करता है, आल अली सैयदी व मौलाई जाफर इब्ने मोहम्मद अनतो हजा फकत का तख्तो, मुझसे सरवर सरदार जाफर इब्ने मोहम्मद ने कहा कि मैं ऐसा लिखूं, मैंने लिखा। 500 किताबें केमिस्ट्री पर हैं, उसमें तस्वीर, तकलीफ, तदखीन, किताब उसमूम, किस तरह से जहर बनाए जाते हैं, किस तरह से गैसेस बनाई जाती हैं, किस तरह से बुखारात को पैदा किया जाता है, किन किन जड़ी बूटियों में क्या क्या खवास है और किस तरह से मेटल को पिघलाया जाता है। जाबिर ने हय्यान की इस कोशिश को दूसरी जंग अजीम से बहुत, जर्मनी ने उन तर्जमों को सामने रख के काम करना शुरू किया कि मेटल पिघलाते पिघलाते एक मरतबा एक इतना शरीर धमाका हुआ कि उनकी पूरी लेबोरेटरी हो गई। उस वक्त पता चला कि एटम फट गया, एटम फट गया, यानी एक मेटल को पिघला रहे थे कि एटम फट गया, कई 100 आदमी मारे गए। जब पता चला कि ये एटम इतना हवी होता है, ये जाबिर इब्ने हय्यान की किताब सामने थी। तो केमिस्ट्री यानी कीमिया में हमने काम किया, अलजबरा में हमने काम किया, इल्म हयात में हमने काम किया, इल्म तिब में हमने काम किया, इल्म तबकातुल अर्ज में हमने काम किया। पहली घड़ी जिसमें आप वक्त देखते हैं मुसलमानों ने बनाई और ऐसी ऐसी घड़ियां बना डाली कि दुनिया हैरान रही है जमाने तक। मिस्र में बगदाद में कि जहां बाजाबता तौर पर दिन के 12 बजे और रात के 12 बजे ऐसा मालूम होता था कि कोई जानवर बाहर आ रहा है और ऐलान कर रहा है कि
कि अब दिन का वो वक्त आ चुका है कि आफ्ताब निस्फुन्नहार पर है और रात का वो वक्त आ चुका है जिसको निस्फ शब कहते हैं। ऐसी ऐसी कले और ऐसे ऐसे पुर्जे तैयार किए कि यूरोप वाले देखने के लिए आते थे। चुनाचे घड़ी साजी का फन मुसलमानों से यूरोप ने लिया, अलजबरा को मुसलमानों से यूरोप ने लिया, तिब को मुसलमानों से यूरोप ने लिया, इब्ने हयात को मुसलमानों से यूरोप ने लिया, तमाम यूनान के तराजिम को मुसलमानों से यूरोप ने लिया। और ये तय कर लिया जॉन होमयार्ड, उसके अल्फाज ये है कि व्हेन यूरोप वाज इन कंप्लीट बारबारिज्म इस्लाम वाज हाईली सिविलाइज्ड। जब यूरोप इंतहाई बारबारिज्म के आलम में था, मुसलमान अपने तहजीब के दर्जे कमाल पर पहुंचा हुआ था। ये मुसलमानों ने किया। और आगे चलकर जब मिस्र में फातिमीन आए तो मुसलमानों ने अजीब अजीब तरक्कियां की। आपको मालूम है आज भी जिन लोगों ने ईरान का दौरा किया है, इराक का दौरा किया है, वो जानते हैं कि वहां निजी मकानों में हमाम नहीं है, गुसलखाने नहीं है, वहां कॉमन गुसलखाने हैं कि जहां आप 200-300 आदमी मिलकर वक्त वाहिद में गुसल करें। मिस्र में यह काम किया गया, एक बड़ा गुसल खाना तैयार होता था और वो एक क्षमा से गर्म होता था। सिर्फ एक क्षमा गुसल होता था, वो गुसल खाना तमाम गर्म होता था, पानी पूरा गर्म हो जाता था। और इस तरह से जब उनको उसको गर्म रखने की जरूरत होती है, क्षमा चलाई जाती, इस तरह से गैस को कंट्रोल किया था कि वो आपका कैनाल सिस्टम, आबरसानी का इंतजाम, ज़िराअत का इंतजाम, इन्हें फंजाही में मुसलमानों ने